नमस्कार मित्रों, मैं आचार्य रामगोपाल दीक्षित आज आपके लिए लाया हूं अपने परिवार के सदस्यों को इस प्रदूषण भरे वातावरण से कैसे करें, राहत कैसे दिलाएं और अगर तकलीफ है तो कैसे उनकी तकलीफ दूर करें। वैसे ही ये सीजन प्रदूषण वाला होता है, लेकिन उसके ऊपर भी दिवाली पर चलने वाले इतने सारे पटाखे और अनेक सारे जलने वाले यहाँ चीजें, उनके कारण जो प्रदूषण बढ़ जाता है, हमारे घर के छोटे छोटे प्यारे प्यारे बच्चे और बुजुर्गों की का जीना बहुत मुश्किल हो जाता है। उनको सांस लेने में कितनी कठिनाई आ जाती है और वो अस्थमेटिक रोगी, बहुत बड़ी तादाद में दिल्ली के अंदर अस्थमेटिक रोगी हैं। वो अस्थमेटिक रोगी जो इस प्रदूषण के अंदर ठीक से सांस नहीं ले पाते, बहुत ही कठिनाई का समय उनको गुजरना पड़ता है। तो मैं आपके लिए बताने लाया हूं न्यूरोथेरेपी का वो ट्रीटमेंट जिसको देकर आप उनके लंग्स की कैपेसिटी को बढ़ा सकते हैं, उनकी सांस लेने की तकलीफ को कम कर सकते हैं और अगर तकलीफ नहीं है तो ये ट्रीटमेंट उनको तकलीफ आने से प्रिवेंट भी कर सकता है, बचा भी सकता है। तो आइए मैं आपको सिखाता हूं न्यूरोथेरेपी का वो ट्रीटमेंट जो लंग्स की कैपेसिटी को बढ़ाता है, लंग्स को रखता है दुरुस्त। आइए कैसे करते हैं आपको दिखाता हूं। सबसे पहले पेशेंट को लिटाने का तरीका। पेशेंट नीचे लिटाया, लिटाने के बाद ये 1.5 तकिया मैंने इस प्रकार से लगाया, ये 1.5 तकिया इस तरह से लगाया, उल्टा यहां चिन रखी और रोगी को इस तरह से लिटा दिया। लिटाने के बाद अब उनके लंग्स की कैपेसिटी को बढ़ाना है, तो पहले ये सलवट यहां से मुक्त करनी है और रोगी को कहना है पकड़ सके तो पकड़े, ये इस तरह से। और राइट शोल्डर ब्लेड पर अपने हाथ की 5 उंगलियों से हथेली से रब करना है 12 टाइम। 1 2 3 4 5 6 9 10 11 12, 1 2 3 4 5 8 9 10 11 12, ऐसे इधर 5 6 7 9 10 11, रिपीट 3 4 5 6 7 12। पहले स्टेप में 12 12 12 12, सेकेंड स्टेप के अंदर हमने इसको ठीक से पकड़ा, किसी प्रकार की कोई सलवट नहीं, और ये जो हमारी स्पाइन है, अब स्पाइन पर ट्रीटमेंट करेंगे। अंगूठे की सहायता से सर्वाइकल के एरिया से लंबर के एरिया तक नीचे से ऊपर, ऐसे ऊपर से नीचे लाना और नीचे से ऊपर, ये पूरा स्पाइन को रगड़ना है, मसाज देनी है। 3 4 5 6 7 8 9 10, ये 20 टाइम तक देनी है। इसके बाद स्पाइन के दोनों तरफ 2 उंगलियों से वही जगह 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। अब स्पाइन पर तीसरा राउंड है, जो हमारी स्पाइन है इसके एक तरफ से राइट साइड से ऊपर से नीचे लाना और नीचे से ऊपर लेके जाना पूरा। 2 3, नीचे लाने के बाद यहां से इधर किया, 4 5 6 7 8 9 10, इसको भी 20 करना है। फिर राइट शोल्डर पर 12 टाइम, 2 3 4 5 6 7 8 12, 1 2 3 4 5 6 7 9 10 11 12, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। ये करने के बाद थर्ड स्टेप आता है, ऐसे बैठ जाएं और स्पाइन को के साथ पूरी पीठ को ऊपर से नीचे रब करें, एक जगह पर 4 से 6 बार ओवरलैप करते हुए। कोई भी हिस्सा बचे नहीं, पूरा मैक्सिमम। और यहीं से फिर ऊपर वापस, पूरी नेक तक हमने इस प्रकार से यह ट्रीटमेंट किया। अब मैं आपको बताता हूं, यह पूरी प्रक्रिया करने के बाद इससे लंग्स की कैपेसिटी बढ़ जाती है, जो स्पाइन पर नर्व सिस्टम जहां से नर्व निकलती है वो सब स्टिमुलेट हो जाती है, तो अलर्टनेस होती है, बॉडी का सर्कुलेशन बढ़ता है और सांस की तकलीफ में तुरंत राहत मिलती है, तुरंत राहत मिलती है। तो ऐसा इफेक्टिव ट्रीटमेंट, ये जादुई यानी चमत्कारिक ट्रीटमेंट है और बहुत वैज्ञानिक ट्रीटमेंट है। अपने घर के परिवार के सदस्यों को देने में इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं,
इससे कोई दर्द नहीं, इसमें कोई मेडिसिन नहीं, कोई ऑइंटमेंट नहीं लगाना। बस यह ट्रीटमेंट दिन में अगर तकलीफ ज़्यादा है तो हर घंटे पर देना, और अगर तकलीफ नहीं है, बचाना चाहते हो, तो दिन में 3 बार देने से भी काम चल जाएगा। तो ये था न्यूरोथेरेपी का वो ट्रीटमेंट जो आपके बच्चों को, परिवार के सदस्यों को बचाता है लंग्स, अस्थमा यानी ब्रीदिंग संबंधी प्रॉब्लम से। तो आपको यह ट्रीटमेंट कैसा लगा? आप अपने परिवार के सदस्यों को दें, उपचार करें, और अच्छा लगने पर आप मुझे जरूर अपने व्यूज दें। अपने मित्रों को शेयर करना ना भूलें और उनको बोलें कि आप भी इसको दीजिए, क्योंकि इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। और उनको बोलिए वो सब्सक्राइब करें, बेल बटन दबाएं, जिससे कि मैं नए अलग अलग बीमारियों पर ऐसे छोटे छोटे नुस्खे आपको दूं और वो अपने घर के अंदर अप्लाई कर सकें। तो बेल बटन दबाएं, शेयर करें दूसरे मित्रों को, और इस अभियान को, स्वस्थ भारत अभियान को मेरे साथ मिलकर हम सभी आगे बढ़ाएंगे। बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आचार्य रामगोपाल दीक्षित आपको पुनः अगले एपिसोड में मिलूंगा एक नई बीमारी के छोटी सी टिप के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।